लंका स्टेशन गाइस, लंका स्टेशन दुकान साइड में ये है। हो गया हम लोग का लाइट का सपोर्ट। अंदर जाके देखे गाइस, अंदर का नज़ारा कुछ इस तरह का। तो अपने लोग दिन को जाने के लिए इंतज़ार कर रहे हैं। ऊपर ब्रिज में जाके देखेगा गाइस। तो ऊपर ब्रिज में आ गया है। तो ऊपर से इस तरह का नज़ारा बहुत अच्छा है गाइस। ऊपर से ट्रेन का रास्ता देखो गाइस। ओवर ब्रिज, लंका का ओवर ब्रिज। बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।